રાજકોટના પાડી ગામમાં ચાર જેટલા શ્વાનોએ પ્રાંતીય યુવાન પર શનિવારે રાત્રે હુમલો કર્યો હતો મૃતક બીજલદાસના પરિવારજનોએ આ જણાવ્યું હતું બીજલદાસ સાથે કામ કરતા કર્મચારીઓએ પણ જણાવ્યું કે બીજલદાસ શંકાસ્પદ હાલતમાં ત્યાં પડ્યા હતા ચાર જેટલા શ્વાન દ્વારા પિસ્તાળીસ વર્ષે બીજલદાસ પર હુમલો કરવામાં આવ્યો કિસાન ગેટ પાસે આવેલી પૂજા ઇન્ડસ્ટ્રીઝમાં એક વર્ષથી કામ કરતા હતા મૂળ બિહાર પરિવાર છે છેલ્લા એક વર્ષથી અહીંયા રહેવા આવ્યા હતા અને ફેક્ટરીમાં કામ કરતા હતા हुआ था शनिवार को ठीक ना पर हम लोग को कोई खबर नहीं था हम लोग वहाँ से ज़्यादा दूर में रहते हैं ठीक ना तो हमें सुबह कंपनी में पता चला ग्यारह बजे कि तुम्हारे चाचा का एक्सीडेंट हुआ ठीक वहाँ से हम प्रशासन के साथ आए थाने पे तो थाने में हमें बताया गया कि उसे रात में दो ढाई बजे वहाँ से हॉस्पिटल भेजे थे उस टाइम वो ज़िंदा था उसे तो कुत्ते ने थोड़ा जख्मी हालत से काटा था तो हमें समझ लगा कि वो हॉस्पिटल में है तो सुरक्षित है फिर सुबह दो तीन बजे में पता चला कि उसका डेट हो गया है कुत्ते के काटने से छः सात सौ मीटर दूर एरिया कौन सा था वो साफ साफ, साफ। एक साल से यहीं थे था। उसका कुछ प्रशासन को हम क्या करेंगे वो हम लोग देखे नहीं है ठीक ना पर हमें हम प्रशासन से यही विनती करेंगे कि इसके बारे में पूरा जानकारी निकाले हम लोग का मदद करें कैसे हुआ नहीं हुआ इसके बारे में हमें भी जानकारी दे क्योंकि हम लोग दूर में थे और कैसे वहाँ पे पड़ा हुआ था कुत्ते ने काटने से हुआ या कुछ और बजा था ये तो प्रशासन जांच पड़ताल करे अच्छे से हम यही सरकार से हमारे उससे हमें कोई मतलब नहीं है ठीक ना प्रशासन से हमें मतलब ये है कि जो डेट हो गया कंपनी से हो गया तो उसको हम लोग तो नहीं चर्चा कर पाएंगे ना ठीक लिन? लेकिन कैसे हुआ ठीक ना उसका मुझे पूरा वजह सिर्फ वही बस और ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए